नमस्कार, मैं वर्तिका सिंह और आप देख रहे हैं क्लाउड टाइम्स ब्रेकिंग न्यूज की खास खबर। अब खबरें विस्तार से। अभी अभी खबर मिली है कि वाराणसी के थाना चेतगंज अंतर्गत नाटी इमली चौकी पर शराब और कोरेक्स खांसी की दवा से भरी ट्रक पकड़े जाने की अपुष्ट सूचना है। मौके पर क्लाउड टाइम्स की टीम पहुंची तो ऑनरेक्स कप सिरप गाड़ी नंबर यूपी 65 KT 3607 पर लदी हुई थी। फिलहाल चौकी इंचार्ज का कहना है कि इसकी रिपोर्ट 1 घंटे के बाद ही उपलब्ध हो सकेगी।